जनाब, आपका ध्यान किधर है? चैनल बाल संसार का सब्सक्राइब बटन इधर है। आप हमारे वीडियो देखना पसंद करते हैं तो आपकी स्क्रीन पर नजर आ रहे इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें व नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए इस बेल आइकन पर क्लिक करें। आज हम अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर जे के सही उच्चारण व उससे बनने वाले कुछ शब्दों को सीखेंगे। टुडे वी विल लर्न द correct pronunciation of letter J in English alphabet and some words that are formed from it. Let's start. आइए शुरू करते हैं। Can you make the letter sounds? We can show you how. One letter shall we learn? Let's find out now. Let's learn about the letter J. This is a capital J. This is a lowercase j. You know how the J looks. Now let's make the letter J sound. J, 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 j. Yes. J is for jewelry. J is for jeep. J is for jaguar. J is for jackal. J is for joker. J is for jail. J is for jelly. You know some J words now. Let's make the letter J sound. J, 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 j. Your turn. J, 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 J. Thank you. हेलो जनाब, आपका ध्यान किधर है? चैनल बाल संसार का सब्सक्राइब बटन इधर है। आप हमारे वीडियो देखना पसंद करते हैं तो आपकी स्क्रीन पर नजर आ रहे इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें व नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए इस बेल आइकन पर क्लिक करें।